$1। चलो यार जोर लगाओ, खींचो खींचो। ये वाला तो बेकार निकला, $10 की भी कीमत नहीं। चलो जोर लगाओ, ये तो बहुत कमजोर था यार। $100, वाह, स्पाइडरमैन बोट, खींचो खींचो। क्या बस इतना ही दम है तुम्हारा यार? $500। चलो मुझे खींचो, मैं हिल रहा हूँ। अरे यार, इसमें अभी भी उतना दम नहीं है। दोस्तों, अगर बोट खींच पाई तो सब्सक्राइब करना पड़ेगा। $1000। ओ, ये क्या हो गया? नहीं नहीं, ये तो नहीं हो सकता।